वीडियो को पूरा देखना तभी समझ में आएगा। भाई इस पेड़ से आवाज आ रही है, पर इस लड़की को नहीं सुनाई पड़ेगा, इसको सुनाई पड़ रहा तुम है। भी सुनोगे? ठीक है। अभी ये सुनने जा रही है, परंतु इसको कोई आवाज नहीं सुनाई पड़ती है पेड़ से। नॉक करो। तो ठोकने के लिए कह रहा है। Close your eyes. वो भाई ये क्या करना चाह रहा है इस लड़की के साथ? कुछ भी तो आवाज नहीं आ रही है। शायद मेरा वहम होगा। तो भाई तो चला गया। ये क्या है? तो आवाज आ रही पेड़ से, अभी पहले नहीं आ रही थी। ओ भाई आवाज करने वाला पेड़ तो गायब हो गया। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर